So we were studying iterative techniques to find roots of equation, nonlinear equations. So first method was bisection. So these are iterative methods. So now we study mainly four methods in this chapter, namely bisection, fixed point, Newton, and secant. And one can ask that why we are studying so many techniques. So in numerical analysis, we will of course prefer those techniques who will provide you answer in minimum computational cost, or you can say in less steps. For example, you are using one technique and you need to perform like 20 times. And on the other hand, you have another technique that will provide you same route or same answer in just 5 steps. So which one you prefer? So of course you will prefer less number of steps. Okay, so for example, you are here, so you want to go to that place from A to B, and you will prefer a direct path, or you are going in some sense here and then you will move here. Okay, so you will prefer in which you can go in less steps. Likewise, same in numerical analysis, you are finding roots of equation. You are suppose your root is here. Let us say root is pi, and pi is nearly 3.14. You have started from initial guess 1. Okay, so generally हम इसको लिखेंगे initial guess को 1 से x0. तो आपको आंसर मिलेगा. मान लो अगले स्टेप में आपका आंसर आया 1.1, then you got to then you got 2.5, then you got 3, then you 3.14. So you have like 1, 2, 3, 4 steps. But you have another method in which you start from same thing, and after 1 step you got like 2. Okay, and second step you are near 3.1 something. So you have different techniques. Some techniques are providing you answer in less steps, and some are providing in many steps. So और दूसरा हम एरर के सेंस में देखेंगे, जिसमें आपका एरर कम हो. अब देखोगे जैसे आपका रूट 3.14 है, फर्स्ट आंसर आपका क्या है 1.1, तो ये एरर होगा. नेक्स्ट आंसर इज योर 2, सो दिस इज द एरर. And then your answer is say 2.5, so this is error. And then your answer is like 3, so these are errors. So let us denote this error with the first error here. You can say E1, this is E2, this is E3, this is E4. तो जैसे-जैसे आपका मेथड आप लगाओगे, ऑफ कोर्स एरर विल रिड्यूस. ठीक है, पहले एरर ज्यादा होगा, सो यू आर गोइंग नियर रूट, सो एरर विल रिड्यूस. तो इसी टर्म को हम मैथमेटिकली एक टर्म यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस, और यू कैन से कन्वर्जेंस. अब कन्वर्जेंस आपने सीक्वेंस पढ़ा होगा पहले, तो जो आंसर आपके बन रहे हैं, जैसे ये पहला आंसर है से x1, दिस इज सेकेंड आंसर, दिस इज थर्ड आंसर, दिस इज फोर्थ आंसर, एंड सो ऑन. यू स्टार्टेड विद x0, सो यू आर गेटिंग डिफरेंट डिफरेंट आंसर, डिफरेंट डिफरेंट इटरेट. x1 आंसर आया, x2 आया, x3 आया, तो इनको हम बोलते हैं सीक्वेंस. सीक्वेंस क्या होता है? सीक्वेंस ये फंक्शन है जिसका डोमेन नेचुरल नंबर हो, x1, x2, x3, x4. सो यू आर गेटिंग ए सीक्वेंस, एंड दिस सीक्वेंस
this sequence x1, x2, x3, in general xn, this will converge to root. So let us say root is denoted by, you can denote it by r, or some text denoted by alpha. Okay, so I am denoting root with r or alpha. So तो जो रूट और इटरेट का डिफरेंस होगा दैट विल बी एरर. अब ये एरर आपका धीरे धीरे कम होगा. व्हेन यू आर गोइंग नियर रूट दिस एरर विल बी गेटिंग स्मॉलर. जैसे ये एग्जांपल लिखा कि ये पहले बड़ा आएगा फिर कम होता जाएगा कम होता जाएगा कम होता जाएगा एंड सो. तो धीरे धीरे आपका एरर कम होगा. यू कैन चेक फ्रॉम प्रीवियस एग्जाम्पल, हमने कल स्क्वायर रूट 2 निकाला था. यू कैन चेक देयर कि पहला आंसर आपका क्या है, 1.5, फिर 1.25, फिर 1.3, फिर 1.43. तो आफ्टर सम टाइम यू विल गॉट 1.41. सो यू आर, व्हेन यू आर गोइंग नियर रूट एरर विल बी रिड्यूस्ड, विल बी रिड्यूस्ड. ओके, तो कन्वर्जेंस का मीनिंग है दैट यू आर गोइंग नियर टू रूट. अब रूट के नियर कैसे जा रहे हो, जैसे मैंने अभी पाथ का एग्जांपल लिया था, आपने यहां से यहां जाना है, एक तो ये है और एक पाथ आप यहां से जा रहे हो, ये ठीक है, एक अब लाइन से जा रहे हो, एक सर्कुलर दूर से जा रहे हो. तो ऑफ कोर्स दिस हैज लेस डिस्टेंस. तो ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस का भी मीनिंग है कि आपके पास कई सारे मेथड हैं, उनको कंपेयर करने का एक वे है. So, जो आप आंसर बना रहे हो x1, x2, x3, they will converge to root and error will reduce. अब error reduce कैसे होगा, उस pattern को हम बोलते हैं order of convergence. So, more mathematically, I'm जो उसका precise definition है, that is in the sense of error. तो मैं लिख रहा हूँ उसका formal definition is a sequence. सीक्वेंस किसका, सीक्वेंस को कर्ली ब्रेसेस में लिखते हैं, लिखने का वे है, x1 x2 जो आप बना रहे हो इज सेट टू कन्वर्ज, कन्वर्ज टू टू ए पॉइंट, जो पॉइंट या रूट कह लो अल्फा, विद ऑर्डर p, इफ There is a constant C, so that आपका जो error होगा अगले step पे error equals to constant time पिछले step पे error उसका power P. और लिमिटिंग केस में लिमिट एन गोस टू इंफिनिटी, दिस कॉन्स्टेंट सी, द कॉन्स्टेंट सी इज कॉल्ड एरर कॉन्स्टेंट, एरर कॉन्स्टेंट. और अगर आप दूसरे सेंस में लिखना चाहो, सो इफ वी राइट एब्सोल्यूट एरर लिखोगे ईएम से, अब ये सिंबॉलिक है, इसका मीनिंग है लेफ्ट में लिखा है एंड प्लस वन स्टेप पे एरर, यानी कि अगले स्टेप पे एरर पिछले स्टेप के एरर की कितनी पावर का प्रोपोर्शनल है, कितनी पावर, जितनी पावर का प्रोपोर्शनल हो उस नंबर को हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस. अगर ये वन हो तो हम बोलेंगे फर्स्ट ऑर्डर, अगर ये टू हो हम बोलेंगे सेकंड ऑर्डर एंड सो ऑन. यहाँ एरर की सेंस में अगर लिखोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में आपका आ जाएगा एरर ई एन प्लस वन, प्रोपोर्शनलिटी की बात कर रहा हूं, अगर कॉन्स्टेंट हटाओगे तो इधर आ जाएगा ई एन पावर पी. ठीक है, अगर आपका मान लो पी वन हो एंड जो कांस्टेंट था वो ऑटोमेटिकली वन से छोटा होगा,
then the sequence is linearly convergent. Linearly convergent. Second, p equals to 2, whatever c you have, the sequence is quadratically convergent. आप इसको इस सेंस में भी देख सकते हो, जैसे मेरे पास एक सीक्वेंस है 1/n, ठीक है। अब सीक्वेंस का मीनिंग क्या है, n इक्वल टू 1, 1, 2, 3, 4 डोमेन है, तो वैल्यू क्या होंगी, 1, 1/2, 1/3, 1/4, 100 टर्म क्या आएगा, 1/100, एक सीक्वेंस ये है। एक सीक्वेंस है मेरे पास 1/n^4, तो इसकी n फर्स्ट टर्म क्या होगी 1, दूसरा टर्म 1/2^4, 1/3^4, 1/4^4, और 100 टर्म क्या होगा, 1/100^4। अब ये 100 टर्म क्या बन रहा है, 0.01, ठीक है, और ये क्या बनेगा, 0.00001। अब दोनों ही सीक्वेंस when n is large, both will goes to zero. You can check from here, simple limit hai. When n tends to infinity, both will goes to zero. And you can check which one is going faster. Of course, 1/n^4. तो ये भी root के सेंस में भी ये है, आपका रूट है। अब ये लिमिट जो है, लिमिट अब हमारा क्या होगा, रूट। आपने इनिशियल गैस शुरू किया x0 से लेके, जिस नोटेशन है इससे स्टार्ट किया, पहला आंसर आया, दूसरा आंसर आया, तीसरा आंसर आया, एंड सो ऑन। सो दीज आंसर्स विल कन्वर्ज टू रूट। सो विच वन इज कन्वर्जिंग फास्टर। अब इसको एरर के सेंस में लिखा है, एरर के सेंस में लिखने का मीनिंग है कि जो सेकंड स्टेप पे एरर है वो फर्स्ट स्टेप के एरर का पावर पी के प्रोपोर्शनल होगा, थर्ड स्टेप पे एरर है वो सेकंड स्टेप की पावर पी, फोर्थ स्टेप में थर्ड स्टेप की पावर पी, एंड सो ऑन। जितना पावर पी होगा उस नंबर को हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस। तो पहला केस मैंने लिखा है इफ पी इक्वल्स 1, ठीक है। अब पी इक्वल्स 1 होगा तो क्या मीनिंग रहेगा, तो ई टू इक्वल टू सी ई वन। अब मैंने साथ ही ये भी लिख दिया सी लेस देन 1, ये जरूरी क्यों है, अगर ये नॉट ट्रू हो, मान लो सी 1 से बड़ा है, लेट अस से सी 1.5, तो उसका मीनिंग क्या होगा, e2 इक्वल टू 1.5 e1, e3 इक्वल टू 1.5 e2। सो इसका मीनिंग है आपका अगले स्टेप पे एरर बढ़ता जा रहा है, भैया कि 1.5 अगर बढ़ता जा रहा है, इसका मीनिंग क्या है, यू आर गोइंग, रूट आपका ये है, यू आर गोइंग अवे, तभी एरर बढ़ेगा, तो दूर जाओगे तो, सो यू आर गोइंग अवे। सो सी ऑटोमेटिकली 1 से बड़ा नहीं होगा, 1 से छोटा होगा, मान लो सी 0.5 हुआ, तो इसका मीनिंग क्या है, एरर आधा आधा कम हो रहा है, आप रूट के पास जा रहे हो, अगले स्टेप पे एरर पिछले से कम होगा। और दूसरा मैंने लिखा, अगर पी 2 हो तो फिर कॉन्स्टेंट कुछ भी हो सकता है, फिर ये पैटर्न बनेगा ई 2 इक्वल टू, ये बनेगा e3 इक्वल टू e2 स्क्वायर। जैसे मान लो एरर आपका पहले लेट्स से 0.1 आया, अगले में क्या होगा 0.1 का स्क्वायर, अगले में क्या होगा 0.1 का स्क्वायर का स्क्वायर, एंड सो ऑन। सो इन दैट केस पी कैन बी एनी नंबर, 1 से यानी कि बड़ा भी हो सकता है, अगर सेकंड ऑर्डर है या थर्ड ऑर्डर है। सो इन मेनली इन दिस
class we will study first and second order methods. And you will see, if you are using second order method, you get faster answer than a first order. तो ऑर्डर का मीनिंग क्या हुआ, आपने एरर लिखना है अगले स्टेप पे, एरर पिछले के कितनी पावर का प्रोपोर्शनल है, दैट नंबर इज कॉल्ड ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस. सो इज दैट क्लियर? नो, यस सर, क्लियर. ठीक है, कि दो मेथड है आपके पास, कौन सा जल्दी आपको रूट पे लेके जाएगा. तो उसको टेक्निकली मैथमेटिकली लिखते हैं ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस के हिसाब से. सो नाउ वी विल ट्राई टू, नाउ वी विल गो बैक टू बाइसेक्शन मेथड एंड वी विल राइट इट्स ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस. बाइसेक्शन मेथड, सो वी विल राइट इट्स ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस. तो एक छोटा सा रिजल्ट है, यू कैन से दिस इज अ थ्योरम. ये कहता है कि एफ इज कंटिन्यूस, जो कंडीशन है बाइसेक्शन की वो लिख दो. एफ इज कंटिन्यूस ऑन इंटरवल ए बी. इसी चीज को मैथ्स में हम ये भी लिखते हैं, एक नोटेशन है, एफ बिलोंग्स टू सी ए बी. इस नोटेशन का मीनिंग भी यही है, सी मतलब कंटिन्यूटी. सो एफ इज कंटिन्यूस ऑन ए बी, ठीक है, एंड कंडीशन है कि एफ ए एफ बी लेस देन जीरो. मतलब बाइसेक्शन की दोनों कंडीशन है, कंटिन्यूटी और अपोजिट साइन. फिर आगे जो कहता है कि देन बाइसेक्शन मेथड कन्वर्जेस लीनियरली, मतलब फर्स्ट ऑर्डर का है ये, कन्वर्जेस लीनियरली टू ए रूट. रूट को अल्फा लिखना है, अल्फा लिख लो, आर लिखना है, आर से लिख लो, रूट आर ऑफ एफ एक्स इक्वल्स टू जीरो. ये हमने प्रूफ करना है. तो गिवन क्या है, एफ दो चीज है, एफ एफ कंटिन्यूस है और एफ ए एफ बी लेस देन जीरो है. अब अपने बाइसेक्शन मेथड लगाया, सो यू आर स्टार्टिंग विद दिस इंटरवल ए बी. ए बी सिंबॉलिक है, ए लेफ्ट पॉइंट डिनोट कर रहा है और बी राइट पॉइंट. तो सिंप्लिसिटी के लिए मैं क्या लिख रहा हूं, जो फर्स्ट इंटरवल है उसको मैं लिख रहा हूं ए वन बी वन, ठीक है. फिर आप बाइसेक्ट करोगे, यहां पे सी आ जाएगा, सी को सी वन कह दो जाए. अब पहला स्टेप, अब आपका रूट या तो इस साइड होगा और इस साइड होगा. तो जो सेकेंड इंटरवल बनेगा, जो भी बनेगा, चाहे ये बने और ये बने, उसको मैं लिख रहा हूं ए टू बी टू, ठीक है, एंड सो ऑन. जस्ट सिंबल्स हैं कि फर्स्ट स्टेज पे जो इंटरवल है वो ए वन बी वन है, सेकेंड पे ए टू बी टू है, और सबका लेंथ सेम होगा, है ना, लेंथ तो सेम होगा, आधा आधा होता जाएगा. तो so let a1 b1, a2 b2, n step pe an bn and so on, these denote the intervals produced by bisection method, produced by bisection method. तो होगा क्या, अब देखो, ओरिजिनल मेरा ए और बी के बीच में था, तो ए आपका ए वन है ना, ए आपका ए वन है
और ए टू से बड़ा ही होगा नेचुरल है या बराबर भी हो सकता है. सो और सबसे बड़ा होगा यहाँ पे बी वन, बी वन लेफ्ट वाला है. सिमिलरली जो बी वन वाले हैं वो राइट वाले हैं, तो राइट वाला सबसे बड़ा है. फिर ये छोटे होते हैं, ठीक है. तो अगर आप लेंथ निकालो इंटरवल की, हैंस जो लेंथ होगी, पहले पहले इंटरवल का लेंथ क्या होगा, b1 माइनस ए वन वो b माइनस ए के इक्वल ही होगा. दूसरी स्टेज में जो लेंथ होगा b2 माइनस ए टू वो क्या हो जाएगा, पहले वाले का आधा. यानी कि आप ये भी लिख सकते हो 1 बाई टू बी माइनस ए, ठीक है, b2 माइनस ए टू. आगे लगाओगे तो b3 माइनस ए थ्री वो पिछले वाले का आधा, तो 1 बाई टू बी माइनस ए इसका आधा, तो 1 बाई टू स्क्वायर बी माइनस ए एंड सो ऑन. लगाते जाओ ऐसे, एन बार लगाओगे तो से दिस इज फर्स्ट, ठीक है. एन बार लगाओ, थ्री है तो यहां पे टू आ रहा है ना, एन बार लगाओगे तो 1 बाई टू एन माइनस वन. दोनों साइड लिमिट ले लो, अब लिमिट को अंदर भी ले जा सकते हो आप ना. चलो राइट में भी लगा देते हैं. राइट में लिमिट क्या आएगा, एन टेंस टू इन्फिनिटी, बी माइनस ए तो फिक्स है ना, वन बाई टू पावर इन्फिनिटी दिस विल बी जीरो. उसका मीनिंग क्या होगा, लिमिटिंग केस में बी एन और ए एन दोनों सेम होंगे क्योंकि तो दोनों का डिफरेंस जीरो है. अब इस चीज का मीनिंग क्या होगा, लिमिटिंग केस में ए एन लेफ्ट है बी एन राइट है, ये दोनों बिल्कुल पास पास आ गए, ए हैं अब रूट इनके बीच में है, बाइसेक्शन क्या करता है, इनके रूट बीच में है और ये बिल्कुल पास आ गए एक दूसरे के, तो इसका मीनिंग है यू आर नियर रूट, यानी कि रूट बिल्कुल रूट के पास हो आप. तो जो जो लिमिट आएगा वही आपका रूट होगा, जो लिमिट आएगा वो रूट होगा. आप भी चेक भी कर सकते हो कि रूट कैसे होगा, सिंस एफ इज कंटिन्यूअस देयरफॉर लिमिट n tends to infinity f a n कंटिन्यूस फंक्शन की प्रॉपर्टी होती है, आपने कहीं मैथ्स वगैरह में पढ़ा होगा. जैसे मैंने इसका लिमिट लेना है साइन 1 बाई एन, तो लिमिट कैसे लेते थे, लिमिट को आप अंदर ले जा सकते हो कंटिन्यूस फंक्शन में, लिमिट n tends to infinity 1 बाई एन, ए वन बाई एन जीरो बन जाएगा तो साइन जीरो विल बी जीरो. सो यू कैन पुश लिमिट इनसाइड ए कंटिन्यूस फंक्शन, तो ये प्रॉपर्टी, तो लिमिट को आप अंदर ले जा सकते हो. यहां पे एन है क्योंकि लिमिट तो एन पे है ना. तो अब लिमिटिंग केस में ऊपर मैंने लिखा है इसको, ये सेकंड से ये आर है तो ये एफ ऑफ आर बन जाएगा, ठीक है. सेम आप बी पे लगाओगे एफ बी एन लगाओगे तो वो भी एफ ऑफ आर बन जाएगा क्योंकि दोनों सेम ही है बी एन और ए एन. अब बाइसेक्शन मेथड क्या कहता है, सो बाइसेक्शन मेथड सेज ये कहता है कि आप कोई भी ए एन बी एन लो तो एफ ए एन और बी एन इनका प्रोडक्ट लेस देन जीरो होगा, इक्वल भी हो सकता है जब आप रूट पे चले जाओगे बिल्कुल. सो इफ यू हैव वन ऑफ देम इक्वल्स यू कैन राइट दिस, ओके. सो एफ ए एन, अब लिमिटिंग केस में भी ट्रू होगा ये,
ठीक है। अब दोनों की लिमिट ऊपर एफ आर है तो ये क्या बन जाएगा, एफ स्केयर आर। अब एफ स्केयर नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो क्या हो सकता है मैक्सिमम, ये क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है। तो एफ आर जीरो होने का मीनिंग क्या है कि जो आपने लिमिट ऊपर सपोज किया था ए एन और बी एन का, तो लिमिट था जो आर लिखा था वही रूट है आपका, क्योंकि आर पे फंक्शन जीरो है। ठीक है, यही कह रहे, यही लिख रहे हैं ना कि दोनों का जो लिमिट है, यानी कि जो लिमिट है वही रूट है। सो दिस इंप्लाइज आर इज ए रूट ऑफ एफ एक्स इक्वल्स जीरो। अब ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस निकाल रहे हैं, हमने एरर निकाल ली। अभी हम यहां पे आ गए, ये सिचुएशन आ गई आपके पास कि ये आपके पास ए एन है, ये बी एन है और इनके बीच में रूट होगा, ठीक है, इनके बीच का मिडिल पॉइंट होगा सी एन, अगर आप एन स्टेप की बात करो। अब रूट आपका इसके अंदर है कहीं, आर कहीं ना कहीं तो इनके अंदर है ही। अब लिमिटिंग है इन्फिनिटी टाइम करो, प्रैक्टिकली इन्फिनिटी टाइम हम नहीं कर सकते, प्रैक्टिकली तो आपको करना पड़ेगा ना 10 बार 20 बार 15 बार 50 बार, प्रैक्टिकली इन्फिनिटी टाइम आप नहीं कर सकते। बट हर केस में क्या होगा, रूट इनके अंदर है, या तो इस साइड होगा लेफ्ट में या राइट में होगा। सो सिंस रूट लाइज इन या तो लेफ्ट साइड में होगा ए एन सी एन और इन सी एन बी एन। सो देयरफॉर अब जो एरर होगा, अब एरर किसको हम कह रहे हैं, रूट और सी एन का डिफरेंस, ये है अप्रोक्सीमेशन और एग्जैक्ट वैल्यू का डिफरेंस। अब रूट मान लो आपका कहीं है, यहां पे है या यहां पे, कहीं ना कहीं तो होगा वो, तो मैं क्या लिख रहा हूं, आर माइनस सी एन। अब आर माइनस सी एन मॉड, जैसे मैं करूं मॉड 3 - 2 तो 1 आता है। अब इसका मीनिंग क्या है, इंडेक्टली क्या है, 3 और 2 के बीच का डिस्टेंस 1 है, ठीक है। मॉड का मीनिंग क्या होता है, डिस्टेंस। तो आर माइनस सी एन मॉड का मीनिंग क्या हुआ, ये डिस्टेंस, आर और सी एन के बीच का डिस्टेंस। अब आर तो हमें पता नहीं ना, तो ये डिस्टेंस किससे छोटा होगा, आप इससे छोटा लिख सकते हो, कौन सी डिस्टेंस है, सी एन और ए एन के बीच का ये डिस्टेंस, इससे तो छोटा रहेगा। और ये डिस्टेंस किसके, चाहे ये लिखो चाहे आप ये लिखो, दोनों इक्वल हैं, बी एन माइनस सी एन लिखो। और ये डिस्टेंस जो हाफ है टोटल का, टोटल का आधा होगा ये। तो आर माइनस सी एन, ये तो आपकी एरर है एन स्टेप पे एरर, तो इसको मैं लिख रहा हूं लेफ्ट में ई एन, और ये लेस देन है EN का मीनिंग क्या है, EN इक्वल टू आर माइनस सी एन, और लेस देन किससे आ गया, 1/2 बी एन माइनस ए एन। फर्स्ट यूज कर लो आप, फर्स्ट इक्वेशन, फर्स्ट क्या कहती है, बी एन माइनस ए एन किसके इक्वल है, 1/2 पावर n-1, तो 1, 2 ये है 1/2 पावर n बी माइनस ए। तो ये हो गया आपका एन स्टेप पे एरर। अब इसी को देख के आप लिख लो एन प्लस वन, एन प्लस वन क्या होगा, एन की जगह एन प्लस वन कर दो, सो वो हो जाएगा आर माइनस सी एन प्लस वन, लेस देन और इक्वल लेस देन 1/2 एन प्लस वन, एन को एन प्लस वन कर दो, दोनों को डिवाइड कर दो, पॉजिटिव है डिवाइड कर सकते हो, डिवाइड करोगे तो ये बच जाएगा 1/2, दिस डिवाइड बाय दिस, b minus a will cancel out, 1/2 power n cancel out, so you got half. यहाँ इस sense में लिखोगे तो ये आ गया, en plus 1 less than half en इसका power 1. अब definition पे जाओ, order of convergence की definition क्या थी, अगले step पे error पिछले के proportional है, कितनी पावर के प्रोपोर्शनल है, ये कम होगा ठीक, अच्छी बात है कम होना, इक्वल आए या कम आए दैट्स परफेक्टली, ये नहीं आना चाहिए बस, ठीक है, कम आ सकता है इक्वल आ सकता है, दैट डजंट मैटर, ये पावर देखना है आपने, पावर वन आ रहा है
तो हम ये कहेंगे बाइसेक्शन का ऑर्डर वन है. सो बाइसेक्शन मेथड कन्वर्जेस लीनियरली. कन्वर्जेस लीनियरली कहो या कन्वर्जेस हैज ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस वन, या कहो फर्स्ट ऑर्डर कन्वर्जेंट है. सो दिस कंप्लीट्स द प्रूफ. और इस नंबर को, इस ये नंबर जो आ रहा है इसको इसको रेट बोलते हैं. रेट रेट इसका हाफ है. अलग अलग चीजें हैं रेट और ऑर्डर. ऑर्डर का मीनिंग है एरर की कितनी पावर के प्रोपोर्शनल है, दैट इज कॉल्ड ऑर्डर. और साथ में जो कांस्टेंट आ रहा है दैट कांस्टेंट इज कॉल्ड रेट. So I hope you understand. कैसे प्रूफ किया हमने? हाँ जी सर, इसमें जो एक स्टेप था जिसमें लेंथ निकाल रहे थे, मतलब a equal to a1 less than a2, मतलब जो स्टेप था सर. सर हाँ सर, ये थोड़े एक बार समझा दोगे? हाँ, ये हमने क्या लिखा है, ये सिंबॉलिक है कि मैंने a1 b1 लिखा फर्स्ट इंटरवल को, ठीक है. और a1 b1 किसके इक्वल है, ab के इक्वल है. फिर हमने बाइसेक्शन लगाया, मिडल पॉइंट निकाला जिसको मैंने लिखा C1 फर्स्ट पे, ठीक है. उसके बाद फिर मैंने सेकंड स्टेप किया. अब सेकंड स्टेप में इंटरवल या तो ये होगा या इस साइड वाला, जो भी इंटरवल होगा, चाहे आप A1 C1 लो चाहे C1 B1, उसको मैंने लिखा A2 B2 एंड सो ऑन. फिर थर्ड पे A3. तो मैंने किया कि हर एक स्टेप पे इंटरवल का लेंथ निकालते गए. पहले इंटरवल का लेंथ क्या होगा, B-A होगा. लेंथ कैसे निकालते हैं, राइट पॉइंट माइनस लेफ्ट पॉइंट. दूसरे स्टेप पे क्या होगा, आधा हो जाएगा पहले का, क्योंकि आपने आधा इंटरवल लिया ना. तीसरे स्टेप पे उसका और आधा, तो एन स्टेप पे क्या होगा, पिछले वाले का आधा. तो 3 था यहाँ पे 2 आ रहा है ना, 2 है तो यहाँ पे 2 की पावर 1 आ रहा है. तो एन स्टेप पे क्या आ जाएगा, 1/2n-1. अब इसको लिखने का मीनिंग है कि जो आप मिडल पॉइंट का सीक्वेंस बना रहे हो, ये सीक्वेंस है जो मैं पहले एक्स सीक्वेंस है ना, A1 सीक्वेंस कौन से हैं, एक लेफ्ट पॉइंट का सीक्वेंस, ये एक लेफ्ट पॉइंट का सीक्वेंस है जो इधर को जा रहा है ना. आप इंटरवल के अंदर जाओगे ना तो लेफ्ट इधर को जाओगे, अंदर वाली साइड, और राइट इधर है तो राइट से आप इधर जाओगे ना, तो इसमें उल्टा जा रहे हो. तो इसको हम बोलते हैं बाउंडेड. ये सीक्वेंस क्या है, बाउंडेड है. बाउंडेड का मीनिंग क्या होता है, जो बढ़ रहा है, जो बढ़ रहा है उसका मैक्सिमा आपको पता है. बी वर्स्ट केस क्या होगा, रूट इसके पास होगा बिल्कुल, यहाँ पे बिल्कुल पास होगा, बट बी से आगे तो नहीं जाओगे ना, तो ये बाउंडेड बाय बी है. एक सीक्वेंस बढ़ रहा है तो ऐसे नहीं कि इन्फिनिटी को जा रहा है, वो एक मैक्सिमम बी तक जाएगा. एक दूसरा सीक्वेंस इधर को जा रहा है, कम होता जा रहा है. अब वर्स्ट केस क्या होगा, रूट इसके पास होगा, ए के पास. तो ये सीक्वेंस कम होता जा रहा है लेफ्ट राइट वाला, और कहां तक जा सकता है, ये ए तक. उल्टा लिखा है मैंने, क्योंकि इसमें बी वन सबसे बड़ा होगा, तो आगे छोटे छोटे हो गए, ये मैक्सिमम ए तक जा सकते हैं, यहां तक राइट एंड पॉइंट. तो मैथ्स में हम इनको बोलते हैं ये बाउंडेड है, और कन्वर्ज भी करेंगे. सो बाउंडेड एंड दे आर कन्वर्जेंट, ठीक है. तो इंटरवल, अब मैं एरर निकालना चाह रहा हूं ना, एरर. तो एरर कैसे निकाल रहे हैं, हमने इंटरवल का लेंथ निकाला, फिर हमने लिमिट लिया, हमने कह दिया कि लिमिटिंग केस में ये दोनों इंटरवल के लेफ्ट और राइट पॉइंट इक्वल होंगे. जो भी लिमिट आएगा इनका, उसको मैंने आर कह दिया. अभी मैंने आर लिखा है, और आगे मैंने शो कर दिया कि ये आर एक्चुअली रूट ही है. अब आर रूट कैसे है, आपने बाइसेक्शन क्या कहता है, एफ ए एन एफ बी एन लेस देन 0 होगा. तो ऊपर मैंने लिमिट बता दी कि लिमिटिंग केस में जो एफ ए एन है वो एफ आर है, एफ बी एन है वो एफ आर है, तो ये एफ स्केर आर बन जाएगा लिमिटिंग केस में. अब एफ स्केर है नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो बस और क्या हो सकता है, एफ आर इक्वल टू 0 ही हो सकता है, यही पॉसिबिलिटी बचती है. अब एफ आर 0 होने का मीनिंग क्या है, आर इज ए रूट, यही है. जो 0 कर देगा वही तो रूट है.
तो यहां तक ये प्रूफ हो गया कि ये मेथड बाइसेक्शन आपको रूट निकाल के देगा, किसका, एफ एक्स का. सो इफ यू अप्लाई बाइसेक्शन यू गॉट रूट. जो अगला हमने किया है ये अगले जो स्टेप है दैट इज डन फॉर टू फाइंड ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस. तो जब आपने ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस निकालना है तो आपने एरर लिखना है, अगले स्टेप पे एरर को पिछले से रिलेट करना है. अब इसमें एरर किसको कहोगे आप, रूट की वैल्यू और अप्रोक्सीमेशन जो मिडल पॉइंट है उनका डिफरेंस होगा एरर. तो मैंने आर माइनस सी एन लिखा, सी एन ये मिडल है तो यानी कि आर और सी एन के बीच का डिस्टेंस. ये हमें नहीं पता मिडल का डिस्टेंस, बट हाफ तो इससे छोटा रहेगा क्योंकि अंदर है ना इसके रूट. तो पूरी डिस्टेंस लिख दी मैंने सी एन माइनस सी एन, ये पूरी वाली उससे छोटा होगा. अब डिस्टेंस चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो बोथ आर सेम, चाहे बी एन माइनस सी एन लिखो चाहे सी एन, बोथ आर सेम. और टोटल का क्या होगा, ये हाफ होगा, टोटल का तो हाफ है ना ये आधा. तो जो आपका एरर ई एन है ये दैट इज लेस देन वन बाई बी एन माइनस ए एन. तो बी एन की वैल्यू डाल दो ओरिजिनल इंटरवल के सेंस में, यहां से ओरिजिनल के सेंस में आ जाएगा वन बाई टू एन माइनस वन बी माइनस ए ओरिजिनल, यहां से आपने शुरू किया था. तो इसी को देख के आप ई एन प्लस वन लिख लो, एन को एन प्लस वन कर दो तो वन बाई टू एन प्लस वन आ गया. दोनों को डिवाइड कर दो, ई एन प्लस वन डिवाइड बाई ई एन दैट इज लेस देन हाफ. तो अच्छा इसका इससे प्रैक्टिकली मीनिंग क्या बना इसका, अगले स्टेप पे एरर पिछले के हाफ से भी कम है. तो इसका मीनिंग क्या, एरर कम हो रहा है. अगर एरर कम होगा मीनिंग यू आर गोइंग नियर रूट. कम कैसे हो रहा है, पिछले स्टेप की पावर वन के प्रोपोर्शनल है, यहाँ पे पावर वन नहीं है, वन के प्रोपोर्शनल है तो हम बोलते हैं लीनियर फर्स्ट ऑर्डर. दैट्स इट, इसी को बोलते हैं लीनियर कन्वर्जेंस. तो इस क्राइटेरिया को दैट इज आल्सो सम रिमार्क्स दैट कैन बी यूज्ड एज स्टॉपिंग क्राइटेरिया एज वेल. सो आई एम राइटिंग फ्यू रिमार्क्स हियर. पहली बात तो मेथड फर्स्ट ऑर्डर कन्वर्जेंट है. सो मेथड इज फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर तो मिनिमम है. So it is slow, first order and slow. But since it bracket the root, bracket का meaning है a और b के बीच में root है, ठीक है. Since it brackets the root, so convergence is guaranteed. अब इसका मीनिंग है कि ये स्लो तो है बट रूट निकालेगा ये, क्योंकि पता है कि रूट इसके अंदर है. सो ऑल्दो मेथड कैन बी स्लो बट दिस इज गारंटेड टू कन्वर्ज. कन्वर्ज का मीनिंग रूट आपको मिलेगा. सो यू आर श्योर दैट यू विल फाइंड रूट. वी कैन फाइंड, सेकेंड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, वी कैन फाइंड मिनिमम नंबर ऑफ इटरेशंस, नंबर ऑफ इटरेशंस टू गेट एन एक्यूरेसी जो आप लैब वगैरह में यूज करते हो, एक्यूरेसी एप्सिलॉन. The length of the interval after n iterations is hence b minus a by 2 power n less than epsilon. Take log on both sides. Solve for n, थोड़ा सा हेर फेर करना, यहाँ से ये आ जाएगा log b minus a minus log epsilon divided by log 2.
ये मैं कह रहा हूं कि आपका जो इंटरवल का लेंथ है, हमने प्रूफ में भी किया था, लेंथ कितना था फर्स्ट के बाद, फर्स्ट की बात की बात कर रहा हूं, फर्स्ट इटरेशन के बाद लेंथ आधा हो गया, फिर उसका आधा एंड सो ऑन, है ना, 1/2 का पावर। तो मैं लिख रहा हूं आफ्टर एन इटरेशन, आपने एन बार कर लिया तो लेंथ कितना रहेगा, बी माइनस ए बाय टू पावर एन। अब ये लेंथ बहुत छोटा हो, सो दिस लेंथ इज, आप एक छोटा नंबर सोच लो, एक्यूरेसी आप कह दो कि मैंने इससे छोटा करना 0.0001, सो दिस इज अ फैलन स्मॉल नंबर। जब लेंथ इससे छोटा हो देन यू विल स्टॉप, सो दिस इज स्टॉपिंग क्राइटेरिया। ये क्या है स्टॉपिंग क्राइटेरिया दैट यू कैन यूज, स्टॉपिंग क्राइटेरिया कि जब लेंथ इंटरवल का बहुत छोटा हो देन यू विल स्टॉप, एंड फ्रॉम दिस टू पावर एन यू कैन फाइंड एन। अब पावर में एन हो तो कैसे निकालोगे, लॉग ले लो, 10 बेस पे लॉग ले लो, लेट्स, तो लॉग बी माइनस ए, ये टू पावर एन क्या बन जाएगा, एन लॉग टू लेस देन लॉग ऑफ फैलन, इसको इधर ले जाओ लॉग बी माइनस ए को, सॉल्व फॉर एन, सो एन ग्रेटर देन आ जाएगा लॉग बी माइनस ए माइनस लॉग ऑफ फैलन डिवाइड बाई लॉग टू। सो यू कैन यूज दिस फार्मूला टू गेट एन आइडिया। अब एन क्या है, नंबर ऑफ इटरेशन, कितनी बार आपने मेथड लगाना है, सो यू कैन गेट एन आइडिया। बी आपको पता है, ए पता है, अब फैलन पता है कितनी एक्यूरेसी चाहिए, फिट ए बी अ फैलन सॉल्व, यू कैन फाइंड एन आइडिया। आइडिया कह रहा हूं क्योंकि वी डोंट हैव इक्वल हियर, वी हैव एन ग्रेटर देन। अब मान लो आपका राइट हैंड साइड ये आ गया 6.89, तो एन एन तो क्या होगा 1, 2, 3, 4, 5, तो लगभग आप क्या लोगे 7। तो उसका मीनिंग है कि अबाउट लगभग 7 iteration, 7 time करने के बाद उतनी एक्यूरेसी आपको मिल जाएगी, लगभग 7 time, और इसमें ऑलमोस्ट सेम ही आता है, जितना आप निकालोगे उतना बार आपको करना पड़ेगा मिनिमम। सो वी विल टेक एन एग्जाम्पल आफ्टर दिस। थर्ड पॉइंट है, वैसे मैंने पहले भी डिस्कस किया था, सो so if a function is always positive or negative then we don't have a and b, so that f a f b less than 0. For example, आप एफ एक्स एक्स स्क्वायर ले लो, ये एक्स स्क्वायर है, रूट तो है ये, बट यू कैनॉट अप्लाई, वी कैनॉट अप्लाई बाइसेक्शन, वी कैनॉट अप्लाई बाइसेक्शन सिंस मैथड इज नॉट, सिंस एफ इज नॉट चेंजिंग इट साइन, so this condition opposite sign this is mandatory, you can check x equal to 0 is root, x square equal to 0 so x equal to 0 0, you cannot apply bisection। dusra hai continuity, continuity is also must for fx, for example take fx equal to 1/x, then we have a and b, so that f a f b less than 0। अगर आपको ध्यान हो उसका ग्राफ कैसे बनेगा 1/x का, ये कुछ ऐसे आप ले लो, यहाँ पे टेक ए हियर, ए पे नेगेटिव है, टेक बी पॉजिटिव, सो यू कैन पिक ए एंड बी, एफ एफ बी लेस देन 0, बट
but method will converse to singularity and discontinuity. Singularity. And not to root. सिंगुलैरिटी का मीनिंग है आप लगाते जाओ मेथड लगाते धीरे धीरे आप इस पे आ जाओगे सिंगुलैरिटी ये डिसकंटिन्यूटी वाला पॉइंट x इक्वल टू जीरो. अब इस पे क्यों जाओगे क्योंकि x इक्वल टू जीरो के लेफ्ट में फंक्शन पॉजिटिव है सॉरी नेगेटिव है इस साइड फंक्शन नेगेटिव है इस साइड पॉजिटिव है सो धीरे धीरे आप सिंगुलैरिटी पे आ जाओगे रूट वो है ही नहीं. सो बोथ द कंडीशंस आर मैंडेटरी टू अप्लाई बाय सेक्शन. ओके सो टुडे देर आर वेरी फ्यू पीपल बाकी लोग कहाँ गए. हाँ जी मैकेनिकली है 1 2 3 और कोई तो नहीं है जी सर बाकी लोग नहीं आ रहे सर सारे लेक्चर्स में कम लोग आए हैं आजकल. अच्छा ओके सो दैट्स इट इन बाइसेक्शन. टुमारो वी विल टेक जस्ट वन मोर एग्जांपल by using this criteria too. इसको यूज करके भी आप स्टॉप कर सकते हो. सो वी विल टेक वन एग्जाम्पल एंड देन वी विल मूव टू नेक्स्ट मेथड. सो कंटिन्यूटी थैंक यू सर साइन चेंज बोथ आर नेसेसरी ओके फॉर टू अप्लाई बाइसेक्शन मेथड. ओके थैंक यू सर यू टुमारो ठीक है बच्चों बाय.